नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं ब्लोवर फैन की कुछ प्रॉब्लम के बारे में। तो जब आप एसी ऑन करते हैं और ब्लोवर फैन की जो स्पीड है वो आप फुल कर देते हो तो आपने कई बार नोटिस किया होगा जो ब्लोवर फैन होता है उसकी जो नॉइस है वो ज़्यादा आ रही है। तो दोस्तों इस कार के अंदर भी कुछ ऐसी ही प्रॉब्लम है। जब हम इसे ब्लोवर फैन को फुल स्पीड पे रख देते हैं तो जो ब्लोवर फैन होता है वो ज़्यादा नॉइस कर रहा है और जो ब्लोवर फैन जितनी स्पीड से घूम रहा है इतनी स्पीड से एसी वेंट तक एयर नहीं पहुँच पा रही है। तो मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों, मैं इसे फुल करके दिखाता हूँ। तो आप सुन सकते हैं जो ब्लोवर फैन है उसकी जो नॉइस है वो कितनी ज़्यादा आ रही है। और दोस्तों जो ब्लोवर फैन जितनी स्पीड से घूम रहा है इतनी स्पीड से एसी वेंट तक एयर नहीं पहुंच पा रही है। तो इसकी एक ही प्रॉब्लम होती है, तो मैं इसे बंद कर लेता हूं। तो दोस्तों इसकी एक ही प्रॉब्लम होती है, जो एसी का एयर फिल्टर होता है इसके अंदर डस्ट जम जाता है, तो इसकी वजह से भी होता है। जो ब्लोवर फैन है वो ज़्यादा घूमता है और एसी वेंट तक एयर नहीं पहुंच पाती है। और जो ब्लोवर फैन रहता है उसके अंदर भी डस्ट जम गया है या फिर इसके अंदर धूल मिट्टी ज़्यादा लग गई है, तो जिसकी वजह से भी ये ज़्यादा शोर करता है और एसी वेंट तक एयर नहीं पहुँचने देता है। तो दोस्तों आज मैं इन दोनों को क्लियर करके आपको दिखाने वाला हूँ और इसे कैसे क्लीन करना है और इसे कैसे निकालना है वो भी आज मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं एसी का जो एयर फिल्टर होता है वह निकाल के दिखाता हूँ। तो जो एसी का एयर फिल्टर होता है वो यहाँ पे होता है। तो यहाँ पे दो क्लिप दी हुई है, वो प्रेस करनी है तो ऊपर का जो कवर है वो हट जाएगा। तो मैं इसे आपको निकाल के दिखाता हूँ। तो कुछ इस तरह से आप इसी तरह से इसे प्रेस करेंगे तो ये ऊपर का कवर हट चुका है, आप देख सकते हैं। तो जो फिल्टर होता है एसी का वो यहाँ पे होता है। तो आप देख सकते हैं इसकी जो कंडीशन है वो पूरी तरह से ख़राब हो चुकी है, तो यह कुछ काम का नहीं है। और यहाँ पे लगता है चूहे ने भी काट दिया है। तो दोस्तों इसे बदलना होगा, तो मैं इसे नया ला के आपको दिखाता हूँ। और दोस्तों जो ब्लोवर फैन होता है वो यहाँ पे होता है, इसके अंदर मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे तो इसे निकालने के लिए दोस्तों यहाँ पे स्क्रू दिए होते हैं कुछ, तो वह स्क्रू हमें निकालने होंगे तब ये निकल जाएगा। तो मैं इसे निकाल के आपको दिखाता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पे ब्लोवर फैन का जो प्लग दिया हुआ है वायरिंग के, तो वो सबसे पहले मैं निकाल देता हूँ। तो दोस्तों मैंने ब्लोवर फैन को निकाल दिया है, आप देख सकते हो। तो इसके ऊपर कितनी धूल मिट्टी से लग गई है। तो दोस्तों इसके ऊपर धूल मिट्टी ज़्यादा लगने की वजह से भी इसके अंदर वेट ज़्यादा बढ़ जाता है, तो जिसकी वजह से भी ये ज़्यादा शोर करने लगता है और एसी वेंट तक एयर नहीं पहुंचने देता है। तो दोस्तों आपको इसे कुछ साल के बाद क्लीन करना ही चाहिए, जैसे आप 2 साल के बाद भी कर सकते हैं। तो इसे क्लीन रखेंगे तो जो एसी वेंट तक क्लीन एयर आ पाएगी दोस्तों। तो आज मैं इसे क्लीन करके दिखाने वाला हूँ। तो आप इसे प्रेशर वॉशर से भी क्लीन कर सकते हैं, तो लेकिन आज मैं इसे घर पे ही क्लीन करके दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों इसे क्लीन करने के लिए मैं पेंट करने वाला ब्रश यूज कर रहा हूँ, तो इसे मैं क्लीन करके आपको दिखाने वाला हूँ। तो इसे अच्छी तरह से क्लीन हो जाएगा दोस्तों। तो आप देख सकते हैं कितनी सारी धूल है वो उड़ रही है। तो इसी तरीके से मैं इसे क्लीन करके आपको दिखाता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों ब्लोवर फैन को मैंने अच्छी तरह से क्लीन कर लिया है, आप देख सकते हैं बिल्कुल क्लीन हो गया है। और दोस्तों यहाँ पे भी कुछ वेट दिए हुए हैं, तो उसे आप बिल्कुल ना छुए। जब हम कार के व्हील्स बैलेंसिंग के लिए वेट लगाते हैं उसी तरह से यहाँ पे भी कुछ वेट लगे हुए हैं, तो आप देख सकते हैं दोस्तों। तो इसे ऑन करके आपको दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से वर्क कर रहा है। तो मैं इसकी जो स्पीड है वो थोड़ी बढ़ा के भी दिखाता हूँ। तो दोस्तों ब्लोवर फैन है वो अच्छी तरह से वर्क कर रहा है, तो मैं इसे लगा के आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों ब्लोवर फैन को मैंने अच्छी तरह से क्लीन कर लिया है और एसी फिल्टर नया लगा दिया है। तो अब मैं एसी ऑन करके आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों पहले से ज़्यादा एयर आ रही है एसी वेंट से। पहले जब आप एसी ऑन करते थे तो एसी वेंट से पहले धूल उड़ती थी, तो वह अब नहीं उड़ रही है, बिल्कुल क्लीन एयर आ रही है। तो आप देख सकते हैं। तो दोस्तों जो ब्लोवर फैन है वो अच्छी तरह से वर्क कर रहा है और ज़्यादा शोर भी नहीं कर रहा है। तो मैं इसे अब बंद कर लेता हूँ। तो दोस्तों आपकी कार का जो ब्लोवर फैन है वो ज़्यादा शोर कर रहा है और एसी वेंट तक क्लीन एयर आ नहीं रही है,
तो मैंने वीडियो में बताया इस तरीके से आप अपने कार का जो ब्लोअर फैन है वो क्लीन कर सकते हैं। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। हमारे चैनल पर आपको इसी तरह के नए नए वीडियो देखने को मिलते रहेंगे।